हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। बच्चों, इस वीडियो में आप लोग मैं सिखाऊंगा नए नए प्रकार के शेप्स। बच्चों, ये है हमारा कलर, किड्स कलर, डिफरेंट डिफरेंट कलर। बच्चों, चलो हम कलर्स के नाम जान लेते हैं। येलो कलर, येलो कलर, गोल्डन कलर, गोल्डन कलर, ब्लू कलर, ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर, ग्रीन कलर, रेड कलर बच्चों, रेड कलर। बच्चों, हम 2D शेप को बनाएंगे। चलिए बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं। ब्लैक कलर, cross, square, square, pentagon, L shape, triangle, circle। बच्चों, हम कलर करेंगे। दिस इज ब्रश पेन, ऑरेंज कलर। बच्चों, ऑरेंज कलर। दिस शेप क्रॉस सिंबल, क्रॉस सिंबल। बच्चों, क्रॉस सिंबल। ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर बच्चों, स्क्वायर, ग्रीन कलर बच्चों, स्क्वायर, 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 ग्रीन कलर, रेड कलर बच्चों, पेंटागन, रेड कलर बच्चों, पेंटागन, येलो कलर बच्चों, एल शेप, येलो कलर बच्चों, एल शेप, एल शेप, ब्लू कलर बच्चों, ट्रायंगल, ट्रायंगल, ब्लू कलर, ट्रायंगल, ब्लू कलर, गोल्डन कलर बच्चों, गोल्डन कलर बच्चों, गोल्डन कलर, सर्कल,
बच्चों एक बार हम नाम फिर से जान लेते हैं। क्रॉस सिंबल, स्क्वायर, पेंटागन, एल शेप, ट्रायंगल, सर्कल। बच्चों वीडियो को लाइक कर दो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू बच्चों।